Hello dear all, welcome to our channel Smart Indian Model School. Smart Indian Model School present Smart Indian EduFun classes. EduFun online classes include course studies of playgroup to class 12, emotional and communication skills, happiness classes and DIY activities. Hello students and welcome back to our class. As we were doing the chapter number 11 cash book of accountancy, today in this video we will do one more question of double column cash book. I have already prepared the format of double column cash book: date particular LF cash bank, date particular LF cash bank. The left hand side is debit side and the right hand side is credit side. Today we will do the question number 7. Prepare two column cash book from the following transactions and balance the book on 31st January 2014. Year is 2014 and the month is January. 2014 I have noted down in both side date column and the month is of January. The very first transaction is cash in hand 50,000 and bank overdraft 1,90,000. Cash in hand means हमारे पास positive balance cash का पड़ा है, तो it will be note in this form January 1st to balance BD in cash column rupees 50,000. But the bank is overdraft means it is a negative balance, so it will be recorded in the credit side. By balance BD in bank column 1,90,000. The second transaction is on 2nd January, purchase good from Rajesh Kumar of the list price 50,000 at 5% trade discount and payment made by check. It means कि हमने राजेश कुमार से कुछ गुड्स परचेज किए जिसका प्राइस 50,000 था और उस पर हमें 5% ट्रेड डिस्काउंट मिल जाएगा और पेमेंट किसके थ्रू हो रहा है, चेक से. तो इट विल बी रिकॉर्डेड इन द क्रेडिट साइड बाय परचेजेस, बट अमाउंट विल नॉट बी रिकॉर्डेड रुपीज 50,000 बिकॉज ऑन 50,000 वी गेट 5% ट्रेड डिस्काउंट. So first of all we have to calculate the discount amount. How it will be calculated? 50,000 multiply by 5 upon 100, it will come 2500. 50,000 की list price थी, उस पर 2500 का हमें discount receive हो जाए. तो final payment हमें कितना करना है? 47,500. तो एंट्री विल बी रिकॉर्डेड विद 47,500 रुपीज अमाउंट. बाय परचेजेस 47,500 इन बैंक कॉलम बिकॉज पेमेंट इज मेड बाय चेक. देन नाउ द नेक्स्ट ट्रांजेक्शन इज ऑन डेट जनवरी 6. गुड्स सोल्ड फॉर 80,000 एंड पेमेंट रिसीव बाय चेक. चेक डिपॉजिटेड ऑन द बैंक ऑन सेम डे. मीन्स हमने गुड्स सोल्ड किए 80,000 के और हमें पेमेंट मिला चेक से और चेक हमने जमा किया बैंक में सेम डे पर. तो इट विल बी रिकॉर्डेड ऑन द डेबिट साइड टू सेल्स अकाउंट एंड अमाउंट विल कम इन बैंक कॉलम 80,000. व्हाई वी हैव रिकॉर्डेड इन द डेबिट साइड? आई हैव टोल्ड यू सेवरल टाइम्स दैट इन कैश बुक डेबिट में जो हमारे पास कैश इन होगा हमें वो रिकॉर्ड करना है और क्रेडिट में जितना हमारे पास से कैश आउट होगा वो रिकॉर्ड करना है. इट मींस कि जितना कैश आएगा वो डेबिट में रिकॉर्ड किया जाएगा और जितना बिजनेस से कैश आएगा वो क्रेडिट में नोट किया जाएगा. नाउ मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट ट्रांजेक्शन विच इज ऑन डेट 10 विच इज गुड परचेज फॉर कैश 19,800. गुड परचेज करेंगे हमारे पास से कैश आउट होगा तो इट विल बी रिकॉर्डेड इन द क्रेडिट साइड. डेट 10 बाय परचेजेस अकाउंट 19,800 बिकॉज गुड परचेज फॉर कैश.
Next transaction is on January 15th. Is furniture sold for 1,77,000 and payment received by check and check deposit into the bank on the same day. पैसा हमारे पास आ रहा है किस लिए, किस वजह से आ रहा है? फर्नीचर सोल्ड करने के लिए. तो इट विल बी रिकॉर्डेड इन द डेबिट साइड टू फर्नीचर अकाउंट एंड अमाउंट विल कम इन बैंक कॉलम 1,77,000. Now the next transaction is on date 18, salaries paid. Salary pay करेंगे, पैसा out होगा, it will be recorded in the credit side by salaries 4,500 in cash column. Now the next transaction is on date 21, settled the amount due to Ram 2000 by paying cash 1910. Means हमें राम को पैसा देना था 2000, but हम उसको पैसा कितना दे रहे हैं, सिर्फ 1910 1,910 rupees only. So it will be recorded in the credit side by Ram's account 1910 in cash column. Now the next transaction is of date 22, cash received from Jay rupees 14,780 in full settlement of his account 15,000. It means के Jay हमें कितने rupees देता 15,000, but हमें सिर्फ कितना मिला 14,780 rupees. So it will be recorded in the debit side 22 January to Jay's account 14,780 in cash column. Now the next transaction is on date 23, paid life insurance premium 1500. Life insurance premium is an example of drawings because it is personal expense. So it will be recorded in the credit side by name by drawings rupees 1500 in cash column. Now the last transaction is deposit with bank. The entire balance after retaining 7000 cash in hand. Meaning हमने 7000 अपने पास रोक कर बाकी जितना हमारे पास बैलेंस होगा वो हम बैंक में डिपॉजिट कर देंगे. This point is new. जितने भी हमने प्रीवियस वीडियोस में कैश बुक के क्वेश्चंस किए वहां सिंपल सिंपल था. हम क्या करते थे कि दोनों साइड का बोथ साइड का हम टोटल करते थे और जो डिफरेंस आता था उसको बाय बैलेंस सीडी और टू बैलेंस सीडी के नेम से रिकॉर्ड करते थे. बट यहाँ केस थोड़ा सा डिफरेंट है. यहाँ जो हमें अपने पास कैश रिटेन करना है वो 7000 क्वेश्चन में गिवन है. नाउ आई एम गोइंग टू टेल यू दैट हाउ एट दिस पॉइंट विल बी ट्रीटेड इन कैश बुक. फर्स्ट ऑफ ऑल we have to make the total of both side of cash column and of cash and bank column both. Now the total receipt in cash is 64,780 and the total receipt through bank is rupees 2,57,000 and total payment by cash is 27,710 and total payment through bank is 2,37,500. हम बचत नॉर्मल क्वेश्चन में हम क्या किया करते थे कि हम कैश और बैंक के कॉलम का बैलेंस फाइंड आउट किया करते थे. कैसे? टोटल रिसिप्ट और टोटल पेमेंट को आपस में सब्ट्रैक्ट करकर और जो भी हमारा आता था वो बैलेंस सीधी फाइंड होता था कि हमारे पास लास्ट में कितना अमाउंट बैलेंस कैश और बैंक में लेफ्ट रह गया. बट इस क्वेश्चन में क्या डिफरेंस है कि जो बाय बैलेंस सीडी का अमाउंट है बाय बैलेंस सीडी 31st डेट पर 7000 गिवन इन द क्वेश्चन. जो लास्ट ट्रांजेक्शन में हमें 7000 रुपीज अपने पास रिटेन करना है वो हमें कहां रिकॉर्ड करना है? बाय बैलेंस सीडी के नेम से कैश के कॉलम में. ठीक है, अब हमें क्या करना है? जो बैलेंस कैश में बचेगा उसे हमें बैंक में डिपॉजिट करना है. और बैंक में डिपॉजिट करने की क्या एंट्री मैंने बच्चों आपको बताई थी? इट विल बी कॉन्ट्रा एंट्री ऑन 31st डेट टू कैश अकाउंट एंड बाय बैंक अकाउंट. In LF, we have to mention C, which represent a contra entry. अब amount यहाँ बच्चों कितना fill करना है ये हमें find out करना होगा. कैसे? Total करेंगे हम debit column cash का, cash column का debit side का total करेंगे हम, which has come 64,780 rupees.
और क्रेडिट साइड का टोटल हमारा कितना आ रहा था 27,710, बट हमारे पास एक अमाउंट और एक्स्ट्रा हो गया 7,000, तो हम इसे भी यहाँ ऐड कर देंगे, 7,000 rupees ऐड कर देंगे यहाँ, इट विल कम 34,710। अब 64,780 में से हम माइनस कर देंगे 34,710, देन इट विल कम 30,070 rupees। इट मीन्स हमें बैंक में कितना अमाउंट डिपॉजिट करना है, 30,070 rupees। इट विल बी रिकॉर्डेड इन द कॉन्ट्रा एंट्री, जहां कैश है वहां बैंक कॉलम में रिकॉर्ड करना है 30,070, और जहां बैंक हमने नोट किया वहां कैश के कॉलम में रिकॉर्ड करना है 30,070। अब हमारा कैश का कॉलम कंप्लीट है, जो हमारा ग्रेटर टोटल था हम दोनों साइड में वही रिकॉर्ड कर देंगे। अब बचा हमारा बैंक का कॉलम, उसको हमें सिंपली टोटल करके सब्ट्रैक्ट करना, जो लेफ्ट रहेगा वो बैलेंस सीडी कहलाएगा। टोटल कर देंगे हम बैंक कॉलम का, टोटल हमारा टोटल रिसिप्ट कितनी थी 2,57,000, बट हमने जब बैंक में और डिपॉजिट किया 30,070, तो अब टोटल हमारा इंक्रीज हो जाएगा, इट विल कम 2,87,070 rupees। 2,87,070 rupees में से हम 2,37,500 rupees सब्ट्रैक्ट कर देंगे, 2,87,070 rupees में से 2,37,500 rupees सब्ट्रैक्ट करेंगे, 49,570 rupees। इट विल बी रिकॉर्डेड इन द बैलेंस सी डी 49,570। एंड फाइनल हम लास्ट में बैंक का भी टोटल कर देंगे दोनों साइड का इक्वल, विच इज 22,87,070 एंड 2,87,070। अवर क्वेश्चन हैज बीन कंप्लीटेड, कीप रिवाइजिंग इट, थैंक यू सो मच। यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो आगे की वीडियो की नोटिफिकेशन प्राप्त करने के लिए कृपया बेल बटन दबाएं और चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। प्लीज सब्सक्राइब अवर चैनल ऑफ एडुफन क्लासेस। थैंक यू फॉर वॉचिंग।